والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية. سلامات. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، أي إيمان والو، استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. صلوات. السلام عليكم جميعا ورحمة الله. आज हम सब ऐसे इमाम के गम में आज़ादार हैं जो इमाम सिर्फ हम शियों के लिए बाबुल हवाइज बाबुल मुराद नहीं है, बल्कि हर दिल अज़ीज़ इमाम, सुन्नी हो शिया हो, हर इंसान हर मुसलमान तड़प तड़प के जिस नूर को पुकार रहा है, जिस मज़लूम इमाम के गम में गमगीन है, वो इमाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम बाबुल मुराद। अहले मुतालिया ख़तीब बगदादी के नाम से खूब वाकिफ़ हैं, बहुत अजीम अहले सुन्नत के स्कॉलर और बेशुमार अजीम सुन्नी दानिशमंद और पर्सनालिटीज़ बार बार ये बात अपनी किताबों में लिखते हैं कि जब भी हम अपनी ज़िंदगी में किसी मुश्किल किसी बहुत ही कठिन मरहले पर पहुँचते तो हमारी निगाहें बाबुल मुराद की जानिब होती हैं। हम तवस्सुल करते हैं इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम से और ये मशहूर और मारूफ है, अहले सुन्नत में भी बहुत मशहूर है, सुररो सुररो इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम काना मसला। सुरर यानी आपका वो हसीन सा इन्फाक करने का ज़रिया जो आपने संदूकचा सा या थैला सा या मालो दौलत जो आप तकसीम फरमाते थे, सबकी निगाहें आपके उस अखलाक करम माल फिक्र अकीदा इल्म हर अंदाज से जो आप बांट रहे हैं दे रहे हैं, हर कोई मुतमन्नी है कि इस दर से कुछ मिल जाए। हम और आप भी आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे रिज़्क में रजबुल मुरज्जब के आखिरी हफ्ते में क्या हमारी किस्मत हसीन है, हमें अपने नसीब पर नाज है, बाबुल हवाइज पर आने की तौफीक मिली है। बारे इलाह रजब हमसे विदा कर रहा है, न जाने हमने कैसे वो 3 हफ्ते गुजार लिए, क्योंकि अगर रजबी ना बने तो शाबानी और रमवानी बनना मुश्किल हो जाएगा और हम में से कोई भी नहीं चाहता कि उसकी रमज़ान उसकी शब कदर बेमारफत हो, महरूमीन में से हो। नहीं, हमने महरूम बनना ही नहीं है। जब हमने महरूम नहीं बनना, हमने डिप्राइव नहीं होना, हमने अपनी तकदीरों को बदलना है, तो कैसे हम इस अजीम महीने से गाफिल रह सकते हैं। आइए हम दुआ मांगे, आप जैसी मोमिनात के लिए तो और काम आसान है, रजबी भी है, मासूमीन की मोहब्बत से लबरेज दिल भी है और आज आज़ादार भी है, स्याह पोश भी है और शहर बिन्त बाबुल हवाइज मरियम व आल मुहम्मद फातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा।
میں جو فرش عزا کرتے ہیں, ذکر شبیر میں جو فرش عزا کرتے ہیں, ان کے ہر غم کی دوا آل ابا کرتے ہیں, جو عزا خانوں کو آباد کیا کرتے ہیں, جو عزا خانوں کو آباد کیا کرتے ہیں, وہ رہے شاد یہ سجاد دعا کرتے ہیں. نعرہ حیدری یا علی, حیدری یا علی, نعرہ تاجیل امام زمان صلوات. اللہ جانتا ہے کہ نہ جانے اگر زندگی رہی تو کس قطعے عرض پر, کس زمین کے ٹکڑے پر ہم اگلے سال شہادت سے امام کاظم منا رہے ہوں گے. نہ جانے ہمارے رزق میں یہ پاک سرزمین مرقوم ہے یا نہیں ہے. خوب قدر جانے بار الہ ہمیں نادم حسرت کرنے والے پچھتانے والوں میں سے قرار نہ دینا. یوم الحسرہ یوم القیامہ, جہاں اکثریت پچھتا رہی ہوگی, پروردگارہ ہمارا نام خوش بختوں میں, سعادت مندوں میں مرغوب فرمانا. اور ہمیں آج واسطہ دینا ہے من جباب الحوائج کا, اور کیا مانگنا ہے, زیارت کاظمین, زیارت کربلا و نجف, زیارت مشہد مقدس. اب تو قوم والے مشہد جانے کے لیے بھی تڑپتے ہیں, رزق میں مانگتے ہیں. ہم نے یہ سانسیں مانگ مانگ کے لی ہے بار الہ, یہ سانسیں جو تو نے ہمیں ابھی تک زندہ رکھا ہمیں دے رکھی ہے. رب اے رب اے رب, ہمارا نام بہترین بامعرفت ترین زائروں میں لکھ دے. آئیے در باب الحوائج پر, اس عظیم دسترخوان پر اس انداز سے ہم بیٹھے, کیونکہ امام جو باب ہے ہمیں ذرا یہ سوچنا چاہیے کس چیز کا باب ہے. یہ باب, یہ دسترخوان, یہ بینکویٹ جو بچھا ہوا ہے, یہ کیا دے رہا ہے ہمیں؟ کیا صرف ہماری دنیاوی, کیا صرف ہماری مادی حاجات کے لیے ہم اس در پر دستک دیں؟ ہرگز نہیں. ہم سب کو معلوم ہے ہمارا رتبہ اسی لیے بلند ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ امام نے مدد کی فکری, امام نے مدد کی عزت اور آبرو کی, اور اسی طرح مالی اعتبار سے بھی. کیا خوب حدیث ہے میرے آقا کی, میرے مولا کی, کیا فرماتے ہیں کہ انا فی الارض عبادا يسعون في حوائج الناس هم الآمنون يوم القيامة. اس زمین پر, یہ امام کاظم علیہ السلام کی حدیث ہے, ٹھیک ہے, اور کم از کم پانچ لوگوں تک اس کا مفہوم بھی ہم پہنچا دیں. جیسے آج میں حرم میں بیٹھی تھی, میں نے کچھ ایسے لوگوں سے باتیں کی وہاں بیٹھ کر جو بالکل تقریباً ایتھیسٹ ہیں, بے دین ہیں, اور یا دین کے اگر کچھ جانتے ہیں تو اتنا بھی انہیں نہیں پتا کہ ایران کہاں ایگزسٹ کرتا ہے. اسنا عشری کچھ ایسے لوگ ہیں, انفارچونیٹلی ہے دنیا بھر میں, نہیں پتا کہاں ہے ایران, پتہ نہیں کہاں ہے. صرف الحمدللہ کچھ سالوں سے لوگوں کو کربلا کا پتہ چل گیا ہے. اور میں نے کہا ساتویں امام ہیں ہمارے, سات مرتبہ درود بھیج دو, اتنا تو کر سکتے ہو نا, اتنا آؤٹ آف لو, کوئی مطلب نہ ہو, کوئی دعا, کوئی حاجات نہ ہو, عشق سے, محبت سے سات مرتبہ درود پڑھ دے. ساتواں سورہ پڑھ سکتے تو وہ پڑھ لے, یا کوئی ایک سورہ پڑھ کے امام کو بخش دے, دے دے اس کا اجر, اس کی جو عظیم برکتیں ہیں اس کو دیکھ کر ہم حیران و پریشان رہ جائیں گے قیامت کے دن کہ یہ کیا حسین بہترین معاملہ ہے. لہذا وہ امام جو کہہ رہے ہیں کہ تین طرح کا دسترخوان ہم بھی بچھائیں جیسے امام نے بھی بچھایا ہے, آپ فرماتے ہیں اس زمین الہی پر کچھ ایسے لوگ ہیں, انا فی الارض عبادا, جن کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ یسعون فی حوائج الناس, کہ ان کی سعی و کوشش و محنت یہ ہے کہ کسی طریقے سے لوگوں کے مسائل کو حل کریں.
हम और आपको जेब नहीं देता कि हम अपने ही मसाइल में उलझे रहें और कहें अल्लाह ये मसला हल नहीं हो रहा, वो हल नहीं हो रहा, इसका क्या होगा, उसका क्या होगा, फलानी ऐसा क्यों है, फिस्तानी वैसा क्यों है, ये मिल जाए वो मिल जाए। नहीं मेरी जान, हमें जेब नहीं देता, हमें ऊंचा सोचना है, हमें इंशाअल्लाह क़ुरबतन इल्लाह हर मुश्किल, मुश्किलात जानी छोड़ती, दुनिया यानी मुश्किलात, नो डाउट, या मुश्किलात में रहना है, लेकिन वो मुश्किल हमसे तंग आ जाएगी क्योंकि वो हमें तंग करना चाह रही है, हम उसको तंग करने ही नहीं देंगे। हम उससे कहेंगे कि मुश्किल उस वक्त मुश्किल है जब मुश्किल को हम मुश्किल समझे। अगर मुश्किल को हमने इतना मजे का एक जेना, एक बेहतरीन स्टेप समझा क़ुर्ब इलाही का, तो फिर हम दूसरों की मुश्किलात हल करने के बारे में गौर व फिक्र करेंगे। और हदीस ने क्या खूब कहा है कि जहां आप हसनात की लाइन बिछा देते हो, लोगों की मदद करते हो, इन नल हसना, कुरान भी कहता है ना, युज़हिबना, ऑटोमेटिकली आपके अपने जाती मसाइल, शख्सी मसाइल हल होते चले जाएंगे। ये वो मुअज्जा है जो हवाइज नास का साई करता है। ये लफ्ज क्या इस्तेमाल किया इमाम ने, इमाम ने कहा यसाउन, एक साई होता है, एक काजी होता है, जैसे हम अपने रब से कहते हैं या काजी अल हाजात, काजी यानी करने वाला, हाजते देने वाला, जो फटक से दे देता है, ठीक है, काजी या काजी अल हाजात, या लेकिन एक साई अल हाजात होता है। हो सकता है मैं साई कर रही हूँ, मेहनत कर रही हूँ, स्टेप उठा रही हूँ, लेकिन वो कदा तक ना पहुंचे, वो प्रैक्टिकली ना हो, लेकिन उस साई की इतनी फजीलत है कि नूर हफ्तुम ने फरमाया असाई यसाउना फी हवाइज नास, वो कहाँ होंगे कयामत के दिन, जिनकी जिंदगी का मकसद भलाइयाँ खुशियाँ फैलाना है, अल आमिनून, जो जजा और फजा का दिन है, जो रोने का फरियाद बुलंद करने का दिन है, यौमत सनाद, जिस दिन हम एक दूसरे को बहुत ऊंची आवाज में पुकार रहे होंगे, फरार कर रहे होंगे, या पुकारेंगे या भागेंगे, दो ही ज्यादा हालतें होंगी, उस दिन वो अमन अमान में है, वो वहां दे रहे हैं। इसलिए हदीस ने कहा अहलल मारूफ फिल दुनिया अहलल मारूफ फिल आखरा, जो दुनिया में देने वाले होते हैं वो आखिरत में देते जाते हैं, वहां भी बांट रहे होते हैं। लिहाजा हमने भी इंशाअल्लाह फिक्रे मासूमीन, फिक्रे बाबुल हवाइज से लेते हुए इन तीन एरियाज पर कम अज कम काम करना है। पहला माली है, माली एतबार से आप देख लीजिए कि इमाम माली एतबार से तमाम आइम्मा अक्सर बहुत रिच और बहुत मालदार रहे हैं। आपके बागात हुआ करते थे, जैसे तारीख में यूँ किस्सा मिलता है कि एक मरतबा आप बाग में काम कर रहे थे तो एक शख्स ने देखा और कहा अपना रसूल अल्लाह आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी शजरकारी कर रहे हैं, तो आपने फरमाया कि इस ज़मीन इलाही पर न जाने कितने अंबिया ने कितनी मेहनतें की हैं, मुझसे ज़्यादा बेहतरीन मेरे जद मुअज़्ज़म अमीर अल-मोमिनीन ने कितने शजर लगाए हैं, कितने बाग आबाद किए, मैं कौन होता हूँ। ये बाहर का मौसम करीब आने वाला है इसलिए मैं जानबूझ के इस वाक़े को जिक्र कर रही हूँ। शजर शजर शजर, खुदारा आपका बर्थडे मनाना आम लोगों के बर्थडे मनाने से अलग हो, आपकी खुशियों का अंदाज़ अलग हो। आपको अगर पता चले ना कि एक दरख्त जो आप यहाँ पर शजरकारी करते हैं उसके बदले में हम चले जाएंगे, वो दरख्त रहेगा, क्योंकि बहुत से दरख्त माशाल्लाह कई सौ साल हज़ार साल से होते हैं, लेकिन हम तो बेचारे उस कीड़े मकोड़ों की तरह आते चले जाते, लेकिन वो दरख्त रहता है जो दरख्त आपने लगाया, और उस दरख्त ने जो फ़ायदा जिसको भी दिया, चरण को दिया, परंद को दिया, और इंसान को दिया, हैवान को दिया, जो भी उसके साए में हवा से, खुनकी से, उसके आई डोंट नो लीव से, फल ना भी हो, फल तो फिर फल ही है, फल से जिससे भी फायदा उठाए, कयामत तक वो आपके लिए सदकतुन जारिया बन जाता है। ये सवाब एक शजर का है, और बाकायदा रिवायात में बताया गया है कि आप एक शजर को जब पानी पिलाते हो ना तो वो शजर जो है
वो आपका ऐसा मज़े का शुक्रिया अदा करता है। ये जो जिंदगी फसल जिंदगी जो डॉक्यूमेंट्री आई ट्रूली लव इट, उसमें कुछ उलमा भी हैं, देयर फॉर यू नो वी कैन ट्रस्ट इट वेरी माशाल्लाह डीपली, कि उसमें कुछ उलमा भी कहते हैं और कुछ दूसरे लोग भी कहते हैं कि हमने जब थोड़ी सी हमारी रूह कब्ज़ हुई तो हमने क्या देखा कि मैं बच्चा था, नौजवानी में मैंने एक दरख्त को पानी दिया, पानी पी रहा था, बचा हुआ था दे दिया, तो इस आलम के बाद मैंने देखा कि वो दरख्त आके मुझसे गले मिल रहा है, मैं दरख्त बन जाता हूँ दरख्त में, और मुझे इतना शुक्रिया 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 कहता है कि मैं कहता हूँ ले इतने मज़े मिलने थे, मुझे पता होता तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त भी काश्त करता और इसी तरह पानी भी देता चला जाता। जिस तरह हमारे उलमा मराजे अभी तक क्या करते रहे, वुजू हमेशा ज़ेर दरख्त रही है सहन में, अल्लाह करे हमें परवरदिगारा सहन वाले घर मिल जाए, अगर सहन वाले घर नहीं है तो भी हम गमले वाले इंशाल्लाह घरों को रखें, गमलों से मोहब्बत करें और अशजार से मोहब्बत करें, जो कि मासूमीन अलैहिस्सलाम करते थे। बाकायदा रिवायत में है कि इंशाल्लाह अभी बाहर का मौसम आएगा, आप लोग पब्लिक एरियाज़ में जाओगे इंशाल्लाह हालात बेहतर हुए, आप लोग आउटडोर जा सकते हो। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में देखते हो तो मैं कभी कभी अपनी मॉर्निंग रूटीन डालती हूँ कि हम गए हुए जितने भी मज़े मज़े के पहाड़ हैं कुम में, सही इंस्टाग्राम में आप देखो मुझे, ठीक है मजाक करी, तो उसमें आप देखें बहुत सी ऐसी एरियाज़ है, बहुत अच्छी जगह है जहाँ आप जा सकते हो, पब्लिक एरिया है, पब्लिक नहीं भी होती है। तो बाकायदा हदीस में है कि जिसने एक दरख्त का शाख गुस्न ब्रांच को हटा दिया किसी पब्लिक एरिया से, अभी ये पब्लिक एरिया बन गया, आपने देखा कोई डिस्पोजेबल ग्लास पड़ा हुआ है आप उसको उठा लेते हो कि किसी के पाँव के नीचे ना आ जाए, किसी का जूता टेढ़ा है आप उसको सीधा कर लेते हो। ओह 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 क्या कह रही है रिवायत, रिवायत कहती है अगर आपने वो एक छोटी सी भी चीज़ इस नीयत से उठाई कि मोमिन का भला हो जाए, तो एज ए गोया ऐसे है कि आपने 400 या 400 कुरान मजीद कलाम इलाही की आयात की तिलावत कर डाली। इतना अजर है, इतना सवाब है लोगों का ख्याल रखना और फजा को माहौल को हसीन बनाना। बाकायदा रिवायत में है जिस दस्तरखान में सब्जी ना हो, या हम लोग थोड़ी सी थंबली करते हैं सुस्ती करते हैं ईरान में, फिर भी सब्जी खोरदनी कम खाते हैं, थंबल ना बनो राइट, मेरी तरह सुस्त ना बनो इंशाल्लाह आप लोग चुस्त होंगे। हम कहते हैं कौन सब्जी खरीदे कौन साफ करे, डेली रूटीन पे हम नहीं खाते, जबकि बाकायदा रिवायत में है कि जिस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से शयातीन दूर भाग जाते हैं दस्तरखान गजाए इंसानी से, इसी तरह बिस्मिल्लाह का काम सब्जी करता है। जैसे ही आप दस्तरखान पे सब्जी रखते हैं शयातीन कहते भागो यहाँ से, हम यहाँ नहीं आ सकते, क्योंकि इस मोमिन ने अहले बैत के नक्शे कदम पर चलते हुए सब्जी से मोहब्बत की है और अपने दस्तरखान को हसीन बनाया है। सलवात दीजिए मुअक्कत नामी सहाबी कहता है कि इमाम अपने बाग में बेहतरीन नखलिस्तान बेहतरीन बागों को आबाद कर रहे हैं और आउट ऑफ टाउन बाग होते थे, बागों में जाते थे, ये बहुत सी रिवायात में मौजूद है। काना यखरुजाल इला सहरा मौला अमीरुल मोमिनीन और हज़रत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहिमा के बारे में है कि कभी कभी कुछ खजूरें लेकर डिज़र्ट सफारी करते थे, आउट ऑफ टाउन चले जाते थे। तो यहाँ भी मुअक्कत कहता है कि मैंने क्या देखा कि एक ग़ुलाम सहाबी मज़दूर जो है वो काम कर रहा है इमाम के नखलिस्तान में, लेकिन कुछ जो है वो खजूर दीवार से बाहर फेंक रहा है और छुपा रहा है, जैसे चोरी कर रहा है कि जब काम ख़त्म हो जाएगा उठा के ले जाऊँगा। तो उसने आके शिकायत लगाई और इमाम को अच्छा नहीं लगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें शिकायत लगाने की इजाज़त नहीं है, जो आके आपको ये खबरें बताता है कि फ़लानी ने आपके पीछे ये कहा, आपने पता है उसके लिए इतना पकाया, उसकी आयादत के लिए गई, लेकिन फ़लानी ने तो कह दिया आप तो बस एक ही दिन आई थी दो दिन आई थी, ऐसी जो आके बातें करे, सबसे बड़ी गलती हम ये करते हैं कि हम उसकी बात सुन लेते हैं, चुगलखोरी को हम रिवाज देते हैं। अच्छा उसने ऐसे कहा, क्योंकि अपनी इज्जत नफ्स पे हम बड़े खुश होते हैं किसी ने हमें बता दिया, हम तो उसको बड़ा अपना जानी दोस्त समझते जबकि वो जानी दुश्मन है, क्यों आके उसने बताया, क्यों बता रहा है कि उसने ये किया फलानी ने वो किया। मेरे पास जब लोग काउंसलिंग के लिए आते हैं तो मैं यही पूछती हूँ आपको किसने बताया, यकीन है, हाँ यकीन है, किसने बताया फलानी ने, मैंने कहा आपने उसको डांटा, कहा नहीं,
क्यों नहीं डांटा भैया? आपने उसकी बात जो सुनी, जिस तरह गीबत सुनना हराम, चुगलखोरी सुनना भी हराम है, मेरे बारे में तोहमत लगाई है, वो सच भी है या तोहमत नहीं भी हो, लेकिन उसने आके क्यों बताया, क्यों बताया? यहाँ भी इमाम नाराज़ हुए, ये इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम का पैगाम है। आपने कहा क्यों उसकी इज्जत, इज्जत आबरू, ये है बाबुल हवाइज, जहाँ इज्जतें मिलती हैं, इज्जत का दस्तरखान मौला बिछा रहे हैं, हमें सिखा रहे हैं कि लोगों की आबरू और इज्जत के साथ न खेलो। और फिर इमाम ने कहा उसको तन्हाई में मेरे पास बुलाओ, जब तन्हाई में बुलाया तो क्या अखलाक है, हमारी जाने कुर्बान। मैं अपने बेटे, मेरे बेटे का नाम काज़िम है, उसको बैठ के सुना रही थी, तो वो आखिर में कहता है ले इमाम इतने प्यारे हो, मैं थोड़ा फ़नी सा है, मजाहिया सा है, तो उसने बड़े मजाक के मैं आपको बताती हूँ क्या कहता है, कहता है अच्छा मैं होता तो ये कर देता, ऐसे बच्चे जैसे कहते हैं, लेकिन इमाम का अखलाक देखिए, इमाम ने उसको तन्हाई में बुलाया और कहा अतजूर, भूख है, कोई भूखा है ख़ानदान में, उसके लिए छुपा छुपा के ले जा रहा हूँ, तो मैं और ज़्यादा देता हूँ। कहता है ला ये अपना रसूलल्लाह, कहा लिबास चाहिए, उसको बेच के कुछ खरीदना है, घर के कोई सामान की ज़रूरत है, मैं वो भी दे दूंगा, क्या चाहिए, क्यों चोरी करना चाहते हो? कहा अल्लाह, तो फिर क्या वजह क्या है? इश्तहाई, मुझे पसंद है, मज़ा आता है, बात जैसे बच्चों को मज़ा आता है माँ बाप को तंग करने में, इतना मज़ा आता है, ओ खूब खूब नो तप रही है, अच्छा लगता है किसी को तबाने में, किसी को तंग करने में, वो भी अजीब सा था। और उससे अजीब बात यह है कि उसने इमाम के सामने ओपन अप होकर कह दिया, देखिए इमाम इतने मेहरबान होते थे, हमारा दिल भी चाह रहा हो तो हम नहीं कह सकते, अपने माँ बाप से भी नहीं कह सकते, इतना डरते हैं कि माँ को मैं कहूँगी मामा दिल चाह रहा करने का, एक थप्पड़ आ जाएगा, जैसे काजिम ने कहा मैं होता मैं उसको काम से भी निकाल देता, लेकिन इमाम ने क्या कहा कि मैं तुझे और देता हूँ, मैं तेरी मुश्किलात को हल करता हूँ, और पैसा भी ले लो, मुझ भी दूंगा, लेकिन मेरे साथ वादा करो कि आइंदा ये काम ना करो, तुम्हें जितना चाहिए मैं तुझे दे दूंगा। क्या अखलाक है, करीमाना और इज्जत और आबरू का ख्याल रखना। अगर कोई मसला दो लोगों को पता चले और दो लोगों के दरमियान ही हल और सॉल्व हो सकता है, खुदा रा तीसरे को ना बताएं, चौथे को ना बताएं, हजार मर्तबा सोचें कि मैंने अगर उससे डिस्कस करना है तो कितनी पीछे हिकमतें पोशीदा है, जो मैं तीसरे बंदे को भी इन्वॉल्व करूं। इन्वॉल्वमेंट के लिए बहुत गौर व फिक्र की ज़रूरत है। ये वो दस्तरखान है एहतराम व इज्जत, और तीसरा दस्तरखान जो है वो फिक्री है। क्या अजीम, पता है ना आजकल इसके भी बहुत ज़्यादा चोर भरे पड़े, चोर तो क्या डाके भी हैं जो हमारी सोच को ख़राब कर रहे हैं, जो हमारे अकाइद को इतना ज़्यादा जो है वो गुमराही की तरफ और कंफ्यूजन की तरफ लेकर जा रहे हैं। कितने लोग कितनी परेशानियों में होते हैं ज़हनी तौर पर, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। और मेरी जान कुर्बान हो उम्मे इमाम काज़िम पर, जनाब हमीदा खातून पर, कि आपके कसीदे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने यूँ गाए कि फरमाया कि अंची हमीदतुन फिल दुनिया व महमूदतुन फिल आखिरा, ए मादर इमाम काज़िम, तो दुनिया में हमीदा पसंदीदा, हर कोई तेरी हमद व सना तेरे सिफात व आदात व तहारत की वजह से कर रहा है, लेकिन बात चैप्टर यहाँ क्लोज नहीं हो रहा, बल्कि तू महमूदा है आखिरत में, उस अबदी जिंदगी में भी हर मौजूद इलाही अर्श वाले तेरी हमदो सना कर रहे हैं। कुंतुम फिल असलाबिल क्या है शामिखा वल अरहामिल मुतहरा, क्या कहना, जाहिरन कनीज है जनाब हमीदा, जाहिरन अफ्रीका से है, तकरीबन तमाम इमामों की माएँ इमाम हफ्तुम के बाद, सातवें इमाम के बाद ज़ाहरी तौर पर कनीज़ है, लेकिन क्या कहना उस रहम मुतहर का, इससे हमें कितनी इंकरेजमेंट मिलती है कि हम अफ्रीकन हो, पाकिस्तानी हो, इंडियन हो, जहाँ पर भी हो हम मुज्तहिद मुज्तहिदा बन सकते हैं। ये ना कि सिर्फ इराकी और ईरानी और लेबनीज बन सकते हैं, नो, क्या हुआ हम पाकिस्तान, मेरे पूरे ख़ानदान में नसब व हसब कहीं कोई आलिम है ही नहीं,
और मैं कहूँ मैं कहाँ से मुज्तहिदा बन सकती हूँ, किसने कहा है? आप खुद आपके इरादे आपकी तकदीर को बदलते हैं, आपका आज़्म, आपकी वो सोच, वो फिक्र, आप क्यों ऐसा सोचें? मैं अक्सर कहती हूँ जो क्रिकेटर्स पाकिस्तान से ज़्यादा अच्छे निकलते हैं ना क्रिकेट में, क्योंकि उन्होंने देखा होता है कि मसलन ये जो है, मसलन आफरीदी हमारी गली में खेलता खेलता इतना बड़ा हीरो बन गया, सो आई कैन डू इट, या मैं भी कर सकता हूँ, अरे मैं भी इसी गली का हूँ, वो भी उसी गली का था, वो पहुँच गया तो मैं भी पहुँच जाऊँगा। एक जब हीरो होता है तो सब देख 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 के वहां से बहुत से हीरो निकलते हैं। असल क्या है? असल आई कैन डू इट, मैं कर सकता हूं। ये उम्महातिल आइमा अलैहिमुस्सलाम की लाइफ, जो मेरी फेवरेट टॉपिक्स में से एक टॉपिक है, अक्सर मैं उन पर क्लिप्स बनाती रहती हूँ, लिखती भी रहती हूँ, कई कई सालों से थोड़ा बहुत लिखने की तौफीक भी मिलती रही है, मुझे हमेशा इंस्पायर करती है कि क्या बात है, यानी एक ना जाने कौन है जनाब हमीदा, कहाँ पैदा हुई, कौन सा बाप है, कौन सी माँ है, कैसा ख़ानदान है, जो भी है पाक लोग हैं, जिस माहौल में जिस कंट्री में भी है पाकी के उस मरहले तक पहुँच रहे हैं कि बाकायदा फिक्री एतबार से इस तरह से मदद फरमाती हैं माशरे की जनाब हमीदा खातून मादरे इमाम काज़िम। कि जब एक मरतबा एक सहाबी अपने बच्चे को हज के लिए ले जाना चाहता था, तो हज के अहकाम जब बच्चे को हैं तो वो अलग हैं कि बच्चे की तरफ से मैं नियत करूं या बच्चे की तहारत के बारे में क्या होगा, और मनासिक के हज बाय द वे सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड अहकाम में से है, बहुत किच पिच है उसमें, और वाजिब हज होता है, लोग बहुत ज़्यादा जो है वो कंसर्न भी करते हैं, बहुत गौर और फिक्र के साथ अहकाम है मनासिक के हज, आसान नहीं है। जब वो बच्चा आया तो इमाम ने कहा जाओ हमीदा खातून के पास, बच्चे की माँ से कहो वो तमाम अहकामात को तफसील के साथ बताएगी। ये मुसलसल हमें ऐसी रिवायतें मिलती है कि इमाम मरजअ के तौर पर भेजते थे लोगों को दरे उम्मे काज़िम अलैहिस्सलाम पर। सलवादी फ़िक्री एतबार से जनाब यूनस बिन अब्दुर्रहमान जब इमाम की खिदमत में आते हैं तो इमाम ने एक बहुत प्यारी दुआ की तालीम दी, वो दुआ जिसकी ज़रूरत मुझे लगता है हमें यूनस बिन रहमान से ज़्यादा है। वो दुआ ये है कि अल्लाहुम्मा ला तजअल, परवरदिगार अल्लाह तजअलनी मिनल मुआरीन, मुझे मुआरीन में से करार न देना, वला तजअलनी, और मुझे करार ना देना, वला तुखरिजनी मिनल मुकस्सर, मुझे मुकस्सरीन में से खारिज ना करना। आई थिंक मैंने कुछ साल पहले शायद जब दुआ पढ़ी तो बहुत अरसे बाद किसी ने मुझसे पूछा, मुझे लगता है हमारे कंट्री में कुछ इस तरह है कि मुकस्सर एक अजीब सा लफ्ज़ होता है, तो मुझसे पूछा गया कि इमाम ने ऐसे कहा है कि हमें मुकस्सरीन में से बना, खारिज ना कर मुकस्सरीन में से। अब देखें ये इस्तिलाहें बन जाती है, मुझे नहीं पता क्योंकि मैं पाकिस्तान में उस तरह से रहती नहीं हूँ तो बहुत सी गलतियाँ भी कर जाती हूँ, तो मुकस्सर से मुराद यहाँ पर ये है। इमाम ने कहा कसरत के साथ, ए यूनस बिन रहमान, अगर चाहते हो तेरी सोच में कोई वसवसा ना आए, तेरी फिक्र सही माना पे सरात हक पे रहे, तो इस दुआ को फरामोश ना करो। वो दुआ यह है कि बार इलाहा मेरे ईमान को आरियाई ना बना, किराए का ईमान, ऐसा ईमान जो कंट्री बदले तो रंग भी बदल जाए, जो ईमान ज़रा सा कोई मेरी गिबत करे तो मैं गुस्से में आकर सारे इस्लामी कवानीन को भूल कर जो है वो उस पर जो है वो बरस पड़ूँ, ये भी ईमान से दूरी है। ये कैसा ईमान है जो इतनी जल्दी जल्दी रंग बदल देता है? फंक्शन आ गया, खुशी का आ गया तो हमारा ईमान थोड़ा कम होने शुरू हो जाता है, बहुत सी चीज़ें हम भूलना शुरू कर देते हैं। आरियाई ईमान ना हो, गोया अल्लाहुम्मा सब्बित या कुलूबना अला दीनिक वाली दुआ है कि बार इला हमारे ईमान को आरियाई ना बना, हमें साबित कदम बना। इस दुआ को हम चलते फिरते जब जहाँ जैसे वक्त हो पड़े, आजकल ऐसा ज़माना है कि हमें आसान सवाब की ज़रूरत है, हमें प्रैक्टिकल ऐसे अमाल की ज़रूरत है जो हम
हर वक्त हर जगह कर सके। और अज़कार दुआएं उन्हीं में से एक है। बाकायदा हिशाम से इमाम ने फरमाया, इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम की बहुत प्यारी हदीस है कि आपने फरमाया अल-मुतकल्लिमूना सलासा, जो कलाम हम पढ़ते हैं वो तीन तरह के हो सकते हैं, जो कलाम हमारे मुँह से निकलता है वो तीन तरह का हो सकता है। अल-मुतकल्लिमून सलासा, इम्मा फराहिबुन, इम्मा फसालिमुन, इम्मा शाजिब, या कुछ लोग राबह होते हैं, रिबाह करते हैं, फ़ायदा ही फ़ायदा ही फ़ायदा उठाते हैं, ज़बरदस्त बिजनेस करते हैं, और कुछ जो हैं वो सालिम होते हैं, खामोश रहते हैं, कुछ भी नहीं करते, ना नुकसान ना फ़ायदा, और कुछ शाजिब होते हैं, बेहुदा मकसद बातें करते हैं, इस ज़बान को इस्तेमाल करते हैं। इमाम ने फरमाया कि राबह बनो। राबह कौन होता है? जो ज़िक्र इलाही में मशगूल व मसरूफ़ हो। हम सब यहाँ पर परदेसी हैं, कौम इस बाबरकत जगह पर रह रहे हैं, और शायद हम में से बहुत से लोग वापस अपने वतन जाना चाहें, और हम चाहते हैं वहाँ हमारा घर बने ना, चाहते हैं ना, क्योंकि मैं ख़ुद अभी घर बनाने के मूड में, इसलिए ये बातें ज़्यादा कर रही हूँ। हमारा दिल चाहता है हमारा घर बने, जहाँ भी हमने इंशाल्लाह इबादत करनी है अल्लाह की, हम कहते हैं वतन पहुँच जाए, वतन में घर हो, कैसा घर हो, क्या करें वहाँ पर। और यकीन जानिए, जब मैं ने थोड़ा सा घर का पहली दफ़ा मैंने सोचा है, अभी तक बिल्कुल सोचा भी नहीं था, थोड़ा सा सोचने लगी तो मैंने कहा या अल्लाह, ये घर मेरा बरज़ख़ का घर कैसा है, मेरा बरज़ख़ का घर कितना आबाद है, बरज़ख़ ज़्यादा सख्त है ना क़यामत से, बरज़ख़ में अहले बैत ने कहा खुद ज़बरदस्त तैयारी करके आना, मेरा वहाँ का घर कैसा है, मैंने कितना राबह बनी हूँ मैं, यानी बेहतरीन बिजनेस किया। क्योंकि मुझे याद है मैं जब थोड़ा सा जो भी थोड़ी आमदनी होती थी मैं अपने भाई को देती थी, अपने बाबा को देती थी कि आप लोग कुछ ले लो, इस्लामाबाद की मैं हूँ, मैं इस्लामाबाद में कोई प्रॉपर्टी ले लो छोटा मोटा इधर उधर, मैं वापस आऊँगी तो उस वक्त तक कुछ फ़ायदा हो जाए। फ़ायदा का हर एक हर कोई चाहता है कि फ़ायदा मिल जाए, हलाल का फ़ायदा क्यों ना मिले। लेकिन मेरे बाबा भी इतने सीधे साधे से, और जो उनको थोड़ा गाइड करते थे वो भी इतने सीधे साधे से, उन्होंने बहुत ही अजीब गरीब कोई जगह ली कि 20 साल गुजर गए कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। और मैंने कहा ये क्या बात हुई, इतना नुकसान हो गया, ये ना किसी और को दिया होता कितना फ़ायदा हो जाता, अब मुझे अब बड़ी हुई तो पता चला फलानी कर सकता फिस्तानी कर सकता था, उस वक्त तो मैं टीन थी या बहुत यंग थी, मुझे पता ही नहीं था, मैंने फलानी को दे दिया, कितना नुकसान हो गया, ये कहाँ से कहाँ पहुँच सकता था। कितना इंसान सोचता है ना ऐसा, प्रॉपर्टी कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। यही कैफियत आखिरत के बारे में कहते अल्लाह काश मैंने एक मरतबा फिर ज्यारत कर ली होती बीबी मासूम कौम की, मैं कितना कम मिलने गई। जब वो मिलने आएंगी ना हमसे, फिर हम कहेंगे हाय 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 क्या शहजादी थी, क्या नूर, क्या अजमत है बिनते बाबुल हवाइज की, ये कितना बड़ा नुकसान किया मैंने, सुस्ती करती रही, काश मैंने रिबह किया होता, राबह होती, फ़ायदा उठाती इस कलाम के ज़रिए भी, इस वक्त के ज़रिए भी। तो मौला क्या फरमाते हैं, अपने ज़बान को अपने कलाम को राबह बनाओ। राबह नहीं बना सकते हो, ज़ाकिर नहीं बन सकते हो, तो कम अज़ कम क्या बनो, सालिम बन जाओ। इसलिए कहते हैं अगर ज़बान पे कंट्रोल नहीं है तो सोते रहो, बेहतर है तुम्हारे जागने से। अल्लामा तबतबाई कसम खा कर कहते हैं, मुझे अल्लामा तबतबाई से ख़ास मोहब्बत है, क्योंकि बचपन से उनके साथ ही एक तरह से ज़िंदगी बसर की, यानी यहाँ पर सुनते देखते आए हैं शहर मुक़द्दस क़ौम में, तो एक अजीब मोहब्बत है, क्योंकि उनके तवाज़ो, उनके अख़लाक, उनके तमाम रफ़्तार को अल्लामा तबतबाई साहिब अल-मीज़ान बच्चियों को बता रही हूँ। बड़ों को तो पता होता है, कभी कभी बच्चों से मैं अकेले में पूछती हूँ पता है कौन है अल्लामा तबतबाई, तो कभी कभी वो लोग थोड़े से दूर होते हैं, क्योंकि हमने जिस कसरत से सुना होता है उन्होंने नहीं सुना होता। साहिब अल-मीज़ान तफ़सीर, आप कहते हैं कि खुदा की कसम ज़बान को कंट्रोल करके तुम अजाएब, तुम वंडर्स को देख सकते हो, तुम ऐसे मकामात तक पहुंच सकते हो, लेकिन लिसान इस कलाम को अगर अपनी गिरफ्त में रख लिया, इसको बाहर जाने न दिया, तो तुम्हें बहुत कुछ हासिल हो सकता है। इस लिसान को, इस कलाम को अगर राबह न बनाया, अगर शाखिब यानी बेहुदा बना दिया, तो बहुत ही ज़्यादा इंसान नुकसान में हो सकता है। लिहाजा इंशाअल्लाह हम भी कोशिश करें नक्श कदम मासूमीन पर चलते हुए, देखें कि हमारे माशरे में जहाँ जहाँ जिसको जो ज़रूरत है वो देते चले जाएँ, सबसे पहले अपने घर। आपको पता है
कहते हैं इरफान के मराजिल को तय करने के लिए ये ना देखो कि मैंने सिर्फ मशहद जाना है, सिर्फ करबला जाना है, नहीं, बहुत नज़दीक है ये मुनाजात खमसा आशा, बहुत खूबसूरत मुनाजात है, यूट्यूब पर मौजूद है, मैं भी कर चुकी हूँ, बहुत से लोग कर चुके हैं, आप ज़रूर पढ़ें, ज़रूर देखें, आपका राबता एक अजीब हसीन हो जाएगा, आपकी ज़बान वाकई राबह बन जाएगी, आप इमाम के दिल को राज़ी करेंगे। उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि इंसान अगर समझ जाए, इंसान अगर अच्छी तरह से इस मतलब को दर्क कर ले कि इस दुनिया में वो जो भी अपनी ज़बान से निकालता है, ये जो मामला है हमारा रब के साथ, उसके बदले में उसको क्या सूद क्या फ़ायदा होता है, तो यकीनन वो अपनी ज़िंदगी का एक लम्हा भी ज़ाया ना करे। आइए दिलों को ले चलते हैं इस शाम में, रिब से पहले का वक्त है, ये वक्त वैसे भी इस्तेजाबत दुआ का वक्त है, और कल का दिन बुध है, और बुध के दिन वैसे भी बाबुल हवाइज का दिन है, तो शब बुध लगने वाली है। आइए आइए दिलों को ले चले उस काजमेन की जानेब जहाँ जनाब फातिमा मासूमा का दिल मुसलसल बगदाद के जिंदानों की तरफ मरजूह और मजजूब है। क्यों? क्योंकि हज़रत मासूमा कुम जब 6 साल की थी तो आप आखिरी बार अपने बाबा से मिली, 4 साल आपकी ज़िंदगी, आप जिंदा, इमाम काजिम जिंदा हैं, हज़रत मासूमा 6 साल से 10 साल की हो गई, लेकिन 4 साल हज़रत मासूमा की ज़िंदगी के ऐसे गुजरे हैं कि इमाम जिंदान में हैं और हज़रत मासूमा अपने बाबा से नहीं मिल सकी। 10 साल की उम्र है और आपकी शहादत होती है। आइए सलाम करें उस इमाम पर, अस्सलाम अलैकुम अलल मुअज़्ज़ब फिस्सिज्न, सलाम हो उस इमाम पर जो इस तरह से सिजन में रहे कि बार बार दुआ करते थे, या सैयदी खलिसनी फी सिजन हारून, इतना तंग आ चुके थे इमाम कि आखिर में इमाम ने दुआ करना शुरू कर दिया, बारे अल्लाह मुझे निजात दे दे, व नजनी मिन यदिही, मुझे निजात दे दे इस जालिमों के जुल्म से। वही दुआ जो हज़रत आसिया फिरऔन के जुल्म से कर रही है। मज़लूम इमाम जिंदाने बगदाद में करते हुए नज़र आते हैं। इतनी इमाम की मज़लूमियत है कि इमाम के लिए कभी फाहिशा औरतों को भेजा जाता था, लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या देखा, जिंदानबान खुद कहता है कि वो फाहिशा औरत इमाम के दीदार के बाद सर्व सजदा होकर बारगाह इलाही में रोकर कह रही है, या कुद्दूस या कुद्दूस या कुद्दूस। बारे इलाहा वो बदकार औरत इमाम को देखकर बदल गई, या रब हम में भी बहुत सी बुरी सिफात है, बाबुल हवाइज का वास्ता गुनाहों से पाक हमें जिंदगी दे देना। हाजादारो फिर सलाम में क्या पढ़ते हैं, अस्सलाम अला साकिल मरजूस बिल हलक अल कुयूद, सलाम हो उस मजलूम इमाम पर जिनके पांव जंजीरों के हलकों में इस तरह से जकड़े गए कि हड्डियां चूर चूर हो गई। मरजूस कहते हैं कोई चीज बिल्कुल ही गल जाए, या इमाम काज़िम आप जंजीरों में बस्ता, आपके जब इमाम सज्जाद भी जंजीरों में रहे, लेकिन या इमाम काज़िम आपकी बेटी मदीना में है, आपकी माँ बहनों ने वो मंजर न देखा, हमारी जाने कुर्बान हुई इमाम काज़िम पर जिनकी गैरत का इम्तिहान खुदा लेता रहा लेता रहा लेता रहा।
اجرك عند الله يا صاحب الزمان اجرك الله ازادارو امام الزمان انا امام اپنے سر سے اتار لیا جہاں جیسی مومنات کے دل شکستہ ہو وہاں قوم جیسے شہر میں امام کیوں نہ آئے قوم یعنی قیام امام زمان قوم یعنی منتصرین امام زمان حضر زندان ایک جب رہائی ملی تو ملعون نے کیا کہا اے چار غلاموں آؤ امام کا تابوت جنازہ اٹھا کر پل پہ رکھ دو اس انداز سے رکھا گیا کہتے تین اماموں کا جنازہ تین دن تک میں گور و کفن پڑا رہا ایک امام ایک حسین قاسم ایک امام جواد ایک امام حسین مظلوم امام زیارت میں ہے سلام میں ہے کہ وہ مظلوم امام جن کے جنازے پر ایک منادی نے ایک عجیب ندا بلند کی وہ ندا بہت ذلت آمیز ہے بذل الاستخفاف امام کی توہین کی ہے اس ندا کے ذریعے وہ ندا کیا ہے وہ ندا یوں ہے کہ من ارادا یرا الخبیث ابن خبیث فلیخرج نعوذ باللہ میں ترجمہ نہ کر سکوں گی جو ایسے ایسے بندے کو دیکھنا چاہتا ہے آ جاؤ اے رافضیوں آ جاؤ تمہارا امام یہاں موجود ہے اتنی ذلت سے شیعوں کو پکارا عزادارو ہارون رشید کا چچا سلیمان اس کے دل میں محبت تھی امام کے لیے کہتے ہیں سلیمان نے امام کے جنازے کو ان ظالموں سے دور کیا اور بہت بہترین کفن کا انتظام کیا زبردست انداز سے تشییع جنازہ کا اہتمام ہوا اور منادی نے ندا دیا من اراد ایر طیب ابن طیب فلیخرج جو پاک اور پاک اولاد والوں کی زیارت کرنا چاہتا ہے وہ آ جائے آزادارو کفن ملا امام مظلوم کو تشییع جنازہ بغداد میں مل گیا نا امام قاسم کو صلی اللہ علی الباقین علی الحسین بلا کفن بلا حسن بلا دفن نہ صرف یہ بلکہ 10 افراد عمر سعد کے پاس جا کر کہنے لگے اے عمر سعد نحن رززنا صدر الحسین ہمیں انعام دو ہمیں جائزہ دو ہم نے حسین کے سینے پر ایسے گولے گڑائے ہیں کہ حسین کا سینہ چکنا چور ہو گیا کہ بہن بھائی کو نہ پہچان سکی بیٹی باپ کو نہ پہچان سکی یا امام قاسم آپ کا ساق پا زخموں سے چور چور ہے ہڈیاں گل گئی ہے لیکن امام حسین کا پورا بدن رحنا رززنا یا حسین یا حسین آپ کی بکا پر امام آپ کو دعا دے رہے ہیں جناب سیدہ آپ کو دعا دے رہی ہیں آپ کا پرسا قبول ہو جائے ہمارے الہ پروردگار
یوسف صحرا فرزند علی امام عصر کو اس نے ظہور عنایت فرما. امام کے جمال کی زیارت کا سرما ہماری گناہگار آنکھوں میں لگا. روایت میں ہے باقاعدہ امام کاظم کو حق انتخاب ملا تھا کہ آپ ان مصائب کو برداشت کریں یا یہ مصائب شیعوں پر پڑیں. تو امام نے کہا میں برداشت کر لوں گا, میرے شیعوں پر یہ مصیبتیں نہ آئے. اور الہ ہمیں کیا پتا, ہمیں کیا پتا امام نے ہمارے لیے کیا کیا قربانیاں دی. اور الہ معرفت امام سے بھرپور دل ہم سب کو عنایت فرما, ہمارے نجس وجود کو امام کے نور سے پاک کر دے. اور الہ شفاعت امام کاظم ہم سب کو نصیب فرما. باقاعدہ روایتوں میں ہے نا آپ سب سجدے میں یہ دعا پڑھتے ہیں کہ اللہم کیا کہ راحتا فی الموت. امام کاظم ہمیشہ سجدوں میں دعا کرتے تھے بارالہ میری موت آسان کر دے. میں کہوں گی مہربان امام آپ یہ دعا کرتے ہم جیسے کیا دعا کریں. پروردگارا خدا بندہ شب اول قبر نور معصومین سے ہمارے اس تاریخ سے قبر کو منور فرما. یا رب ہماری اولاد کو باقیات الصالحات بنا, نسل در نسل ہماری نسل کو محب اہل بیت عاشق اہل بیت بنا. پروردگارا بحق محمد و آل محمد جنہوں نے التماس سے دعا کہا ہے, دنیا بھر سے لوگ محتاج ہیں دعاؤں کے, سب کے لیے دعا کرے آپ کا بھلا ہے. یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب شکستہ دل جن کی زندگیوں میں بہت سے بندشیں آئی ہوئی ہیں, مشکلات آئی ہوئی ہیں, یا رب بیمار ہے ہر طرح کی ذہنی جسمی بیماریوں میں مبتلا, جتنے لوگوں نے التماس سے دعا کہا پروردگارا ان کی دعاؤں کو بطور اسرع مستجاب فرما. یا رب اس وقت جو خاص الخاص نعمت رزق اپنے خاص بندوں کے درمیان تو تقسیم فرما رہا ہے ہمارے درمیان بھی تقسیم فرما. پروردگارا خدا بندہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا اس مجلس کا ثواب ہمارے مرحومین کو عنایت فرما, ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما. صاحب خانہ بانی مجلس کا کیا اجر ہے, کیا ثواب ہے وہ تو خدا جانتا ہے. بارالہ پروردگارا بانی مجلس کی وجود کو ان کے آل کو اپنی رحمت میں غرق فرما دے, جسمانی اور روحانی تمام نعمتوں سے مالا مال بابرکت زندگی انہیں عنایت فرما. پروردگارا بحق محمد و آل محمد ہم سب کی عاقبت کو, زندگی کے آخری لمحات کو بہترین عبادت کی حالت میں قرار دے. تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین. Hussain, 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 Huss